गुड आफ्टरनून सर. गुड आफ्टरनून. थैंक यू सर. राधिका जी. यस. आपने बारे में थोड़ा बताइए, ब्रीफ इंट्रोडक्शन. सर माय नेम इज राधिका बंसल. आई हैड कंप्लीटेड माय स्कूलिंग फ्रॉम द हनुमानगढ़ फ्रॉम नेशनल पब्लिक स्कूल एंड आफ्टर दैट आई हैड कंप्लीटेड माय 3 ईयर बीए कोर्स फ्रॉम व्यापार मंडल गर्ल्स कॉलेज फ्रॉम हनुमानगढ़ इटसेल्फ एंड आफ्टर दैट आई हैड कंप्लीटेड माय 3 ईयर एलएलबी फ्रॉम एनएम लॉ कॉलेज एफिलिएटेड टू महाराजा गंगा सिंह यूनिवर्सिटी फ्रॉम हनुमानगढ़. जी सर. प्रेमबल याद है आपको? जी सर. सर वी द पीपल ऑफ इंडिया हैविंग सोलेमनली रिजोल्व्ड टू कॉन्स्टिट्यूट इंडिया इनटू अ सॉवरेन सोशलिस्ट सेक्युलर डेमोक्रेटिक रिपब्लिक एंड टू सिक्योर टू ऑल इट्स सिटीजंस इक्वेलिटी जस्टिस सोशल इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल एंड लिबर्टी ऑफ थॉट एक्सप्रेशन बिलीफ फेथ एंड वर्शिप and equality of opportunity and status into secure among its all and the unity and integrity of the nation we the constituent assembly do hereby adopt enact and to give ourselves this constitution on the 26th day of November 1949. Fraternity bola. Sorry sir, I forgot. So isme justice ki baat kya? So तीन तरह की जस्टिस की बात. जी सर. सोशल, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल. तो पॉलिटिकल जस्टिस से क्या होता है? सर पॉलिटिकल जस्टिस मीन्स दैट एवरी पर्सन शुड हैव राइट टू वोट एंड टू राइट टू कंटेस्ट द इलेक्शन एंड राइट टू चूज इट्स गवर्नमेंट. तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन है कहीं? यस सर. Sir, I am not recalling the article right now, but universal adult franchise is provided in our constitution that any person who is above, who has completed the 18 years or above, may vote in any election. Economic justice ka kahan hai provision? Sir, economic justice is provided under part number 4, directive principles of the state policy. Jo fundamental right bhi aisa economic justice ho gaya. Article 17 provides about the abolition of untouchability. Is it related to social justice? Yes, sir, we can say because it prohibits the discrimination on the basis of caste. We can say that. Article 15, women or children ke liye special provisions ki baat kya? Yes, sir, Article 15, Clause 3 provides about it. That state may make any special provisions for the women as well as children. कुछ किए हुए हैं पार्लियामेंट में इस तरह के प्रोविजन? Yes sir. किसमें किए हुए हैं? Sir, first of all, protection of women from the domestic violence act. Sir, second is sexual harassment of women, protection from the sexual harassment of women at workplace. And sir, third is indecent representation of women. And in regard to the children, sir, it is POCSO, protection of children from the sexual offences act. And juvenile justice act, etc. Education में भी कुछ किया हुआ है? Education institutions. Sir, for women. Sorry, sir, I don't know, but there may be 33% reservation in some institutions for women also. But जब बात करते हैं कि women और men जो हैं, they are 50-50. Yes, sir. Why 33%? Sorry sir, I don't know the exact reason for this. Parliament में भी seat reservations और assembly की बात नहीं थी, तो 33 की बात करते हैं, तो ऐसा क्यों है? Sir, I think this is due to मतलब बाकी other seats पे women ले सकती है, but 33 पर mandatorily women होंगी. और sir ऐसा भी एक constitution, I think Indira Sahani versus Union of इंडिया में ही ये बात कही गई थी कि 50% से ज़्यादा रिजर्वेशन तो हो भी नहीं सकते, तो अदर कैटेगरीज प्लस वीमेन को मिला करके 50% रिजर्वेशन देना, तो उसमें 33% वीमेन को मिलता है. सेक्शन 190 कॉग्निजेंस के बारे में बात करता है. यस सर. वो क्या है? सर इट स्टेट्स दैट सीजेएम और जुडिशियल मैजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास में टेक कॉग्निजेंस on police report as well as on information as well as on its own own
नॉलेज मे टेक द कॉग्निजेंस ऑफ एनी ऑफेंस. आप क्या मानते हो कि 190 से पहले 190 के बाद आफ्टर टेकिंग कॉग्निजेंस तो रियल जो मतलब एक ट्रायल जरूर होती है खास जरूर होती है. सर ट्रायल कमेंसेस फ्रॉम द फ्रेमिंग ऑफ चार्जेस. नॉट बिफोर दैट. यस सर एज फार एज आई नो इट स्टार्ट्स फ्रॉम द फ्रेमिंग ऑफ चार्जेस. व्हाट द डिफरेंस बिटवीन 200 statements and 161 statements taken by the police? Can these be used under 145 CRPC? Oh, sorry, Evidence Act? Yes, sir. Statements recorded under Section 161 of the CRPC may be used for the contradiction under Section 145 of the Indian Evidence Act because it is expressly provided under Section 162 of the CRPC. जब एक मजिस्ट्रेट एफ आई आर कराना चाहता है 1563 सॉरी सर आई एम अनेबल टू गेट इट. एक एफ आई आर दिस इज क्लोज 3 क्लोज 3 अच्छा तो उसके लिए मैंडेटरी है कि 200 के बयान देना. नो सर. अगर बयान लेता तो करा सकता है क्या सुबह सर. आफ्टर देन ही मे मेक ऑर्डर अंडर सेक्शन नंबर 200 एज फार एज आई नो इफ मजिस्ट्रेट टेक्स द स्टेटमेंट्स ऑफ प्रोसिक्यूशन. 202 में कहा या 204 में सर. 204 इज अबाउट द इशू ऑफ प्रोसेस सर. देयर आई डोंट नो एनी प्रोविजन ऑफ रिकॉर्डिंग ऑफ स्टेटमेंट बाय द मजिस्ट्रेट. सॉरी सर. जब एक एफआईआर दर्ज हो जाती है उसके बाद भी क्या प्रोविजंस है पुलिस के लिए? सर फर्स्ट ऑफ ऑल इफ द एफआईआर रिलेट्स टू द कॉग्निजेंस ऑफ कॉग्निजेबल ऑफेंस देन पुलिस ऑफिसर मे स्टार्ट द इन्वेस्टिगेशन एंड मे इवन अरेस्ट एनी पर्सन हु अपीयर्स टू हिम टू बी द अक्यूज्ड ऑफ द ऑफेंस विदाउट द वारंट. बट इफ इट डजंट डिस्क्लोजेस द कमीशन ऑफ अ कॉग्निजेबल. कौन सा सेक्शन कहता है इस बारे में? Sir, for about the investigation? To proceed for the investigation. Sir, 156 and 157 both. 157. 157. Yes, sir. What's 159? Sir, 159 is about the submission of the report. 159 is about the preliminary inquiry or investigation by the magistrate. Magistrate. जो प्रिवेंटिव कुछ मेजर्स हैं अपराध होने से पहले. यस सर. तो उसकी पावर्स किस किस को है? सर द पावर्स टू प्रिवेंट द ऑफेंसेस इज टू द एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट्स अंडर चैप्टर नंबर 8 एज वेल एज चैप्टर नंबर 10. ओनली एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट और पुलिस आल्सो? Sir, somewhere there is a provision about the officer in charge of the police station also provided under like article, sorry, section 129 mein police officer ke paas bhi hai. And also chapter number 11 about the preventive action of the police. Abhi jaise kisan ko jo dharne par darshan aur ye sab le. Yes sir. To isme kahan se power aati hai wo CRPC mein? Sir, जो रोक रहे हैं तो पुलिस प्रशासन या एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट लगे हुए हैं तो कहाँ पर प्रोविजन है? सर सेक्शन 149 एज वेल एज 151. कल तो 144 यूज किए सर. बट एज पर एज आई रिकॉल 144 इज द पावर ऑफ एसडीएम मतलब डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट और सब डिविजनल मैजिस्ट्रेट. 129 Yes, sir. Radhika, now it is election of Chandigarh is given in the newspaper and news. At what, by which provision of Indian Constitution this type of counting
was going on the courtroom. A constitutional bench was counting the very papers. What was this provision? Sorry, sir, I hadn't read about it. I will definitely look upon it. Article 142 gives the powers to the Supreme Court. तो ये असाधारण शक्ति है सुप्रीम कोर्ट की, जिसमें वो इस तरह हस्तक्षेप कर रही है, ये आपको अच्छे से पढ़ के जाना चाहिए। जी सर, आई विल डेफिनेटली लुक अपॉन इट, सॉरी सर। अभी यू रिप्लाइड कि इंदिरा साहनी केस में 50% से ज्यादा रिजर्वेशन नहीं हो सकता। तो अभी कुछ ही साल पहले 10% जनरल कैटेगरी के जो भीतर सेक्शंस हैं उनको रिजर्वेशन दिया, तो ये कैसे होगा सर? आई थिंक इट इज द वायलेशन ऑफ इंदिरा साहनी वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया, इज इट? Sir, first of all, I don't recall it rightly, but if you can allow me, then I may try it. नहीं, इंदिरा साहनी में ही दे रखा है। नहीं। 50% होना चाहिए, सिवाय कोई असाधारण परिस्थिति हो, तो असाधारण परिस्थिति में डाल दिया इसको। जी सर। है ना? अच्छा, केस वन भारती वर्सेस State of Kerala 1973. क्या केस है ये? क्या establish हुआ था इससे? Sir, in this case, the doctrine of basic structure was laid down by Honorable Justice Sikri. And sir, there are many principles of the Indian Constitution are provided which declared to be the part of the basic structure of the theory. And it was laid down that Constitution may be amended but subject to the basic structure theory. Basic features of the Constitution can never be amended. Can you tell us more examples of basic structure of the Constitution? Yes, sir. Sir, first of all, rule of law is part of the basic structure. Second, sir, separation of power is part of the basic structure. And sir, judicial review is also part of the basic structure. Parliamentary form of government is also part of the basic structure theory and fundamental rights. अच्छा एक चीज़ और बता, जैसे कई देश हैं, जैसे चाइना में हुआ, चाइना में जो अभी प्रेसिडेंट हैं उनके लिए कह दिया कि वो अपने जीवन पर्यंत रहेंगे। ऐसे ही रूस में भी हुआ, रूस में जो प्रेसिडेंट में प्रेसिडेंट हैं उनके लिए उन्होंने ऐसा कानून बना दिया कि वो जीवन पर्यंत रहेंगे। क्या मोदी जी ऐसा नहीं सोच रहे हैं? वो भी सोच रहे हैं कि मैं जीवन पर्यंत इसी पद पर रहूं, तो ऐसा कुछ कानून बना सकते हैं क्या? आगे वोट ना कराएं और ऐसा बना सकते हैं? सर, इंडिया इज द बिगेस्ट डेमोक्रेसी एंड दिस कैन नॉट बी हैपन इन इंडिया बिकॉज द वोटिंग। आई एम आस्किंग दिस थिंग कि क्या कैन ही और कैन द पार्लियामेंट ऑफ इंडिया मेक सच No, sir, because constitution is supreme in India and constitution provides democratic structure and no rule can be made like this. And you are saying that this is the basic structure? Yes, sir. Democracy is the basic structure? Yes, sir. Democracy is part of the basic structure. So our constitution does not permit it? Yes, sir. 156 clause 3 of CRPC. Sir, 156 clause, subsection 3 of the CRPC provides power to the magistrate to order investigation if the police is not investigating the case in cases of the cognizable offence. तो क्या इसमें जब 156 clause 3 में investigation का order करना है magistrate, तो क्या उस समय उसके बयान भी record कर सकते हैं? चेयरमैन साहब ने यही क्वेश्चन पूछा था। सर प्रोसिक्यूशन के नहीं नहीं एग्री पर्सन के जो पीड़ित आया है कंप्लेनेंट जो आया है तो क्या उसके स्टेटमेंट को भी रिकॉर्ड कर सकते हैं? सॉरी सर, अरे कंप्लेंट केस हो जाएगा फिर तो उन्होंने बहुत ही जल्दी ले ली। हाँ जी
सर वो मतलब बिना मतलब स्टेटमेंट रिकॉर्ड रिकॉर्ड करने नहीं जाते करेंगे हैं। डायरेक्टली, अगर कंप्लेंट से प्राइमा फेसियो उन्हें कॉग्निजेबल केस प्रतीत होता है और उस पर पुलिस प्रॉपरली इन्वेस्टिगेट करने से मना कर वो देती है तुम्हारे। इन्वेस्टिगेशन करने के लिए ही ऑर्डर दिया हुआ है, और एफआईआर तो एक सीड है इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करने का। यस सर, तो ही इज गिविंग एन ऑर्डर टू लॉज एफआईआर, एंड यस आफ्टर सर, लॉजिंग द एफआईआर पुलिस शैल स्टार्ट इन्वेस्टिगेशन। द इन्वेस्टिगेशन। यस सर, फर्स्ट ऑफ ऑल 156 क्लोज 3 में भी एफआईआर लॉज करने का ही ऑर्डर दिया जाता है कि सिर्फ एफआईआर उसी का लॉज। है, सिर्फ हाँ, उसी का है। कि 154 क्लोज 1 और क्लोज 3 के कंप्लायंस के बिना 156 3 के कंप्लायंस दिस नहीं हो इज वेरी सकते। इंपॉर्टेंट प्रोविजन, यस यू सर, शुड हैव नॉलेज ऑफ दिस प्रोविजन, क्योंकि ये क्वेश्चन तो पूछेंगे। सर एक्चुअली मतलब सो वंस अगेन आई रिपीट दिस क्वेश्चन सो दैट वी कैन क्लियर। ओके सर, थैंक यू। राजस्थान में भी टोटल कितने डिस्ट्रिक्ट हैं? सर अभी प्रेजेंटली 50 डिस्ट्रिक्ट्स हैं राजस्थान 50? में। यस सर, तो क्या एक स्टेट गवर्नमेंट में, जैसे हमारे राजस्थान में 50 हो गए, क्या इसको रिव्यू किया सकता है, कम किया सकता है वापस? शिवसेना सरकार कह रहे हैं कि करना है वापस, को क्या कर सकते हैं इसको? सर मे बी इट इज़ पॉसिबल बिकॉज पावर टू फॉर्म द डिस्ट्रिक्ट्स एंड सब डिविजन्स एटसेट्रा इज वेस्टेड इन द स्टेट गवर्नमेंट। कोई स्पेशल प्रोविजन हो उसका? सर इफ आई एम नॉट रॉन्ग इट इज़ सेक्शन 7 ऑफ द सीआरपीसी, बट दैट इज़ फॉर द पर्पज ऑफ सीआरपीसी। आई डोंट नो वेदर इट इज़ एप्लीकेबल इन जनरल सर्कमस्टेंसेज और नॉट। अभी का नेट से है, सर हनुमानगढ़ से। हनुमानगढ़ से है। यस सर, बीकानेर के बारे में कुछ नॉलेज है? स्टडी आपने की है यहाँ पे? सर एक्चुअली यूनिवर्सिटी वही थी पर कॉलेज मेरा हनुमानगढ़ में ही था। ओके, एफिलिएटेड टू। यस सर, एफिलिएटेड टू महाराजा गंगा सिंह यूनिवर्सिटी। चलिए, केवीट एक शब्द है सीपीसी में, यस कहाँ सर, दिया हुआ है ये? सर प्रोविजंस ऑफ कैविएट आर प्रोवाइडेड अंडर सेक्शन 148A ऑफ द सीपीसी एंड द कैविएट मीन्स टू बी अवेयर। इट इज़ फाइल्ड बाय एन पर्सन दैट इफ इफ एनी एप्लीकेशन और एन इज मेड अगेन इन द कोर्ट अगेंस्ट हिम देन कोर्ट में प्रोवाइड नोटिस टू दैट कैविएटर अबाउट इट सो दैट ही मे स्टैंड टेक हिज स्टैंड। रिट्स हमारी हैं, कितने रिट्स हैं? यस सर, आवर कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड्स फॉर द फाइव रिट्स विच इज़ फर्स्ट इज हैबियस कॉर्पस, सेकेंड इज मैंडामस, सर्शियोररी, प्रोहिबिशन एंड कोबारम। हैबियस कॉर्पस, सर हैबियस कॉर्पस लिटरली मीन्स वी मे हैव द बॉडी एंड इट इज इशूड वेन अगेंस्ट द इल अनलॉफुल और इलीगल अरेस्ट ऑफ एनी पर्सन। एजुस्टम जेनरिस एक वर्ड है इंटरप्रिटेशन में, क्या है ये? सर एजस्टम जेनरिस। यस सर, सर इट मीन्स ऑफ द सेम काइंड एंड नेचर, ऑफ द सेम काइंड एंड नेचर। व्हेन वी स्पीक अबाउट समथिंग लाइक सालमन गिव एन एग्जांपल अबाउट इट दैट एग्स ब्रेड बटर एंड एटसेट्रा इफ इट इज यूज देन इट वी मे कंसिडर इट एज हाउस होल्ड आइटम्स, किचन एटेबल आइटम्स ओनली। वी कैन गेट द सेम सेंस, सेम यस सर, सेंस। सेम सेंस। बेशक राधिका, आप हनुमानगढ़ से हैं, एक तरह से हनुमान जी का गढ़। हनुमान जी सर, जी का गढ़ कहाँ है? हनुमानगढ़ सर एक तो मतलब भटनेर किले में गेट पर ही हनुमान जी का मंदिर बना हुआ है तो उसके लिए भी, और एक वहाँ पर इच्छापूर्ण बालाजी का मंदिर भी है। भटनेर किले के बारे में कुछ बताओ। इट इज हिस्टोरिकल एंड यस सर, इसी के नाम पर है ये हनुमानगढ़। जी सर, सर पहले हनुमानगढ़ का नाम भी भटनेर ही था। सर भटनेर का दुर्ग जो है जैसलमेर के भाटी शासक में से भूपत सिंह भाटी ने करवाया था और इसे उत्तरी सीमा का प्रहरी कहा जाता है। यह सर्वाधिक विदेशी आक्रमण सहने वाला दुर्ग है और यहाँ पर हिंदू रानियों के साथ साथ में मुस्लिम महिलाओं ने भी जौहर किया था, ये एकमात्र जगह है जहाँ मुस्लिम महिलाओं ने भी जो जौहर किया था। यस सर, थैंक यू। थैंक यू सर। सर एनी सजेशंस?